अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सर क्या नाम है आपका? मोहम्मद नदीम अली। नदीम साहब, आप ये बताएं कि पाकिस्तान के मौजूदा सियासी सूरत हाल देखकर आप किस पार्टी को सपोर्ट कर रहे हैं? तहरीक लबैक या रसूलल्लाह। सर उसकी वजह? तहरीक लबैक वहद पार्टी है जो दीनी और दुनियावी दोनों लिहाज से जो बात करते हैं उसके ऊपर साबित कदम रहती है और इनको चांस भी देना चाहिए और इनके साथ इंशाल्लाह एक बार कोऑपरेट करें, आगे अल्लाह पाक खैर फरमाएगा इंशाल्लाह। आने वाले इलेक्शन में आप तहरीक लबैक को ही वोट देंगे? जानी माली हर तरह की सपोर्ट भी करेंगे इंशाल्लाह और हर तरह का इंशाल्लाह वोट भी इनको दिलवाएंगे भी सही, देंगे भी सही इंशाल्लाह।